पूरा खाना इसका बर्फ बना देता। आप ये चेक करें कौन सा है ये भी डोलेंस वाला है। डोलेंस के डोलेंस पूरा कूलिंग में है, पूरा कूलिंग में है, ये देखिए और ओरिजिनल कंप्रेसर पे। आपको पता है गरीबी आएगा यहाँ पर गरीबी है, गरीबी के मैं भी ख्याल रखूंगा, मैं भी गरीब आदमी हूँ। घरे के अंदर उसका भी गारंटी देते हैं हम। उसका भी गारंटी होगा। ये देखिए भाई आगे पीछे से देखें, ये भी अच्छी साफ सुथरी कंडीशन में है। ये भी डोलेंस खान है, ये देखें, ये देखो साफ सुथरा। खराब फ्रिज किसी के पास है वो भी ले लेंगे। हाँ वो भी ले लेंगे। ये भी डोलेंस वाला है, बिल्कुल 1-2 दिन चला, 30 साल भी चले। 30 साल भी चले।